आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप भी अपनी वीडियोस के लिए फ्री फनी साउंड इफेक्ट्स कहाँ से ला सकते हो। इसके लिए आपको अपने गूगल ऐप पर जाना है। ऐप पर जाने के बाद आपको सर्च करना है माई इंस्टेंट। सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद आपको फर्स्ट वेबसाइट दिखेगी, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको बहुत सारे फनी साउंड इफेक्ट्स दिखेंगे। ये रहा, ये था, ये रहा। भाई बहुत सारे फनी साउंड इफेक्ट्स हैं जो चाहे आप यूज कर सकते हो। जैसे ये रहा एक ये रहा। और इसको डाउनलोड करना है तो आपको इस पर क्लिक करना है, सिंपल। और यहाँ पर आपको सबसे लास्ट में दिखेगा डाउनलोड का ऑप्शन। इस पर डाउनलोड कर देना और ये आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा और इसे आप अपनी वीडियोज में इस्तेमाल कर सकते हो। अबे साले। आज के लिए इतना ही, बाकी फिर मिलेंगे। अगर आपको भी वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और छोटा सा कमेंट छोड़ के जाएं जिससे हम अपनी अगली वीडियो बना सकें।